हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मटर मशरूम की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी देखने में जितना अमेजिंग लग रहा है, खाने में बहुत ही लाजवाब है। घर की बहुत ही बेसिक मसालों से ये सब्ज़ी मैं बनाऊंगी और प्रेशर कुकर में बहुत ही क्विकली बन जाता है। तो आज मैं ये मटर मशरूम की सब्ज़ी प्रेशर कुकर में बनाऊंगी और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स से ये सब्ज़ी बन के रेडी हो जाएगा। जो भी मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, अगर रेसिपी अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए और आगे से और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। मटन मशरूम की सब्ज़ी बनाने के लिए मैं इधर 400 ग्राम मशरूम लिया हूँ। मेरे पास फ्रोज़न वाला मशरूम था, इसलिए मैं फ्रोज़न मशरूम यूज़ कर रही हूँ। आपको अगर फ्रेश मशरूम मिलता है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। और 1 कटोरी ग्रीन मटर लिया हूँ। मसालों में मैं इधर लिया हूँ 1 टुकड़ा अदरक, 1 बड़ा साइज़ का टमाटर, 2 छोटे साइज़ का प्याज और 10-12 लहसुन। ये सारे मसालों को मैं रफली काट लिया हूँ। फिर उसमें हम डालेंगे 3 इलायची और 1 टुकड़ा दालचीनी। ये सारे मसालों को मैं एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर लूँगी। उसमें हम डालेंगे 3 इलायची और 1 दालचीनी का टुकड़ा। दालचीनी और इलायची डालने से सब्ज़ी में एक बहुत ही अच्छा सा स्वाद आता है। फिर उसमें हम डालेंगे 1 चम्मच साबुत धनिया और 1 चम्मच साबुत जीरा। आप चाहो तो जीरा धनिया का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं इधर मसाले के साथ पीस लूँगी। इधर मैंने सारे मसालों को एक फ़ाइन पेस्ट बना लिया है। पहले मैं इधर मशरूम को छोटे बड़े साइज़ में काट लिया है। आप अपने हिसाब से जैसे भी काट सकते हैं। मैं एक प्रेशर कुकर में 4 बड़े चम्मच तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल जैसे ही गर्म हो गया, मैं उसमें डाल दिया 1 चम्मच जीरा और 1 तेज़पत्ता। जीरा और तेज़पत्ता को थोड़ा सा हम भून लेंगे। फिर उसमें हम डालेंगे फ़ाइन पेस्ट करके रखा हुआ मसाला। सारे मसालों को तेल में डालने के बाद फिर हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और 1 चम्मच नमक। नमक और मिर्ची आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं। ये सारे मसालों को हम तेल में अच्छे से 1-2 मिनट के लिए भून लेंगे। जब तक मसाला तेल ना रिड्यूस कर दे तब तक हमें मसालों को भूनना है। इधर मसाला हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। आप देख सकते हैं मसाला और तेल अलग हो चुका है। इसी स्टेज पे हम डालेंगे काट के रखा हुआ मशरूम। मशरूम को मसाले के साथ हम अच्छे से भून लेंगे। मशरूम हमारा इधर अच्छे से फ्राई हो चुका है। फिर हम उसमें डालेंगे 1 कटोरी ग्रीन मटर। ग्रीन मटर और मशरूम को हमें 1 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करना है मसालों के साथ। मटर और मशरूम को अच्छे से फ्राई करने के बाद हम उसमें डालेंगे 1 बड़ा चम्मच गरम मसाला का पाउडर। आप कोई भी ब्रांड का गरम मसाला पाउडर यूज़ कर सकते हैं। गरम मसाला डालने के बाद हम मसाले को थोड़ी देर के लिए मटर और मशरूम के साथ मिला लेंगे। फिर उसमें हम डालेंगे 2 कप करीब गर्म पानी। गर्म पानी डालने के बाद हम सारे सब्जी को एक बार पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर उसमें हम डालेंगे 1 चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को मैंने ऐसे हाथों में क्रश करके सब्जी में डाल दूँगी। कसूरी मेथी डालने से सब्जी में एक बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है, जो खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो आपको अगर पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब हमारा सब्जी में एक अच्छा सा बॉयल आ चुका है। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। फिर हम उसको मीडियम फ्लेम पे 2 सीटी आने तक वेट करेंगे। इधर हमारा प्रेशर कुकर में 2 सीटी आ चुका है। फिर हम उसको 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। 15 मिनट के बाद प्रेशर कुकर का ढक्कन हटा के चेक कर लेते हैं अच्छे से सब्जी हुआ है कि नहीं। ये मशरूम की खुशबू किसके घर में गया और कौन से शहर से आप देख रहे हैं ये वीडियो, आप मुझे कमेंट करके बताइए। अगले वीडियो में मैं आपका नाम ज़रूर लूँगी। ये मशरूम की सब्ज़ी देखने में बहुत ही अमेजिंग लग रहा है। मशरूम की सब्ज़ी हमारा बन के रेडी हो चुका है। एक बार हम उसको मिक्स कर लेते हैं। फिर ऊपर से फ्रेश कटा हुआ धनिया पत्ता को हम डाल के गार्निश कर लेंगे। ये हमारा मटर मशरूम की सब्ज़ी अब बन के रेडी है। आप इसको चाहे रोटी, चावल या पराठा, नान के साथ खा सकते हैं। आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी, आप मुझे कमेंट करके बताइए। अगर अच्छा लगे तो घर में बना के एंजॉय कीजिए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।